अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज हम लोग आए शम्भू भाई के गोट फार्म। देखो शम्भू भाई अपने बकरे लेके आ रहे। सुफियान भाई है, उनके साथ तला भाई भी है। अस्सलाम वालेकुम शम्भू भाई। वालेकुम अस्सलाम। और भाई खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। तो भाई कितने साल से आपका शौक है बकरे पालने का? भाई मेरा तो 5-6 साल से मैं शौक कर रहा हूँ जानवर बकरों का, पेट लवर हूँ मैं तो। और भाई आपका फार्म कितने साल से? मेरा तो रिसेंटली अभी 3 इयर्स हो गया मेरे को फार्म खोल के। और ये आपके बाजू में जो दो भाई लोग खड़े, उन लोग कौन है? ये आतिफ भाई है जो मेरे फार्म के पार्टनर, और ये तला भाई जो सपोर्ट करते हैं फार्म को। अच्छा, तो भाई अपने बकरे की नस्ल क्या है? ये मालवा ब्रीड का है। मालवा ब्रीड। और दांत कितने? ये भी रिसेंटली 18 मंथ्स का है, 4 दांत करा है, 4 दांत पे है जानवर। अच्छा भाई। और भाई फिर अपने पास एक दो और बकरे हैं ना? हाँ, बकरे तो बहुत काफ़ी है बकरे हमारे फार्म पे। और भाई आप पलाई के लेते हैं बकरे ऐसा? पलाई का तो अभी हम लोग ने सोचे नहीं, क्योंकि अभी जगह का ज़रा वो है, ज़रा वी आर प्लानिंग टू डू। बाकी अभी जगह है नहीं तो क्या कर सकते हैं। मतलब अभी नाउ आई एम स्टडिंग ऑल्सो, सो दैट्स वाई वी आर नॉट ट्राई टू हैव अ पलाई। तो आतिफ भाई, आप ये शम्भू भाई के गोट फार्म से कब से जुड़े हो? मैं 3-4 महीना हो गया मेरे को। भाई की दुआ है अपने साथ में, भाई को सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग। भाई हमारे को भी देख रहे हैं, जो चीज़ नहीं मालूम भाई बता रहे हैं अपन को। और तला भाई आप कब से? हम तो अल्हम्दुलिल्लाह 3-4 साल से हो भाई के साथ, उनके साथ सीख रहा हूँ बकरी की चीज़ें। अल्हम्दुलिल्लाह खिलाता पिलाता हूँ, सब देखभाल करता हूँ, भाई के साथ खड़े रहता हूँ। तो भाई अपना बकरा सेल के लिए? हाँ, इट्स फॉर सेल। तो इसका प्राइस कितना है? 25,000 नेगोशिएबल, स्लाइटली नेगोशिएबल है। तो भाई आज चलो आपका एक बकरा और देखते हैं, 2-3 बकरे जो आप आज मैं शम्भू भाई के गोट फार्म पे। देखो सब बकरे भाई के अपने, और यहाँ का सीनरी है देखो। शमरोज भाई, आपका जो दूसरा जानवर है, हाँ, इसका नस्ल क्या है? ये बन्नूर ब्रीड का है। बनूर ब्रीड है। हाँ, और ये अपना कितने दांत पे अभी? ये अभी अदंत है, अदत है। दांत देख सकते हैं हाँ, अदंत है। ये फिर 9 मंथ्स का है अभी ये। 9 मंथ्स का है। तो भाई ये सेल के लिए? हाँ, इट्स ऑल्सो फॉर सेल। इसका प्राइस कितना है? आई एम आस्किंग प्राइस 10,000। 10,000 नेगोशिएबल है या नहीं है? या नेगोशिएबल, स्लाइटली नेगोशिएबल, 1,500 कम होगा उससे ज़्यादा। तो भाई अभी जो आपके बाजू में भाई खड़े, इनका नाम क्या है? ये जैद भाई है। सैयद भाई कब से आपके साथ? जैद भाई रिसेंटली मेरे 3 या 4 मंथ से है, तो वो भी मतलब सीख रहे मेरे पास। अच्छा भाई। तो भाई आपका देखते हैं अभी दूसरा जानवर कौन सा है? शम्भू भाई, आपने अपना तीसरा बकरा दिखाया, माशाल्लाह ये भी बहुत प्यारा है। तो भाई इसकी नस्ल क्या है? ये गुजरी नस्ल का बकरा है। गुजरी नस्ल का है। हाँ। भाई ये बकरा कब से आपके पास? ये तो वैसे मेरा है नहीं, ये तला भाई का है। तला भाई ने अपने कुर्बानी के लिए रखे हुए, अपना भी शौक कर रहे, हमारे फार्म पे अपना बकरा रखे हुए पाल रहे वो भी। तो भाई ये सेल के लिए है नहीं है? नहीं, ये नॉट फॉर सेल, मैं बोला ना अभी कुर्बानी के लिए ये। अच्छा, नॉट फॉर सेल है। हाँ। तो भाई आप मतलब आपका कांटेक्ट नंबर है, कोई बाहर से गुजरात साइड हो गया, यहाँ साइड आपसे बकरा कोई मंगाना चाहे? हाँ, तो मैं ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है, मैं ऑल ओवर इंडिया ट्रांसपोर्ट कर दूँगा बकरा। तो भाई आपका कांटेक्ट नंबर? मेरा नंबर 8655786688। तो और भाई मेरे पार्टनर का भी नंबर ले लीजिए। आतिफ भाई अपना नंबर? 8657194626। अच्छा भाई। दोनों नंबर में से हम लोग के दोनों फोन है। दोनों नंबर में जो उनका नंबर कांटेक्ट कर सकते कर लो आप। हाँ, तो भाई फिर अपना ट्रांसपोर्ट अब आप किधर तक कर सकते हैं? मतलब मैं बोला ना ऑल ओवर इंडिया, मतलब कहीं से भी मंगाएंगे आप ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। कोई भी ब्रीड का बकरा बोलो वो सब आपको अवेलेबल हो जाएगा। कोटा, कानिन, कोई भी बर्बरी, जीन, कोई भी मिल जाएगा। तो भाई और देखते हैं आपका चौथा बकरा। तो शम्भू भाई, आपका अभी चौथा बकरा आपने हमें दिखाया है, ये माशाल्लाह भी बहुत प्यारा है। तो भाई इसकी नस्ल क्या है? ये बर्बरी नस्ल का है। बर्बरी नस्ल है। हाँ, खस्सी है, ये अंडुल नहीं है, खस्सी है। तो भाई इसका दांत कितने दांत पे है? ये भी 2 दांत पे अभी। 2 दांत पे? 2 दांत का, 14 मंथ्स का होगा ये। तो भाई ये सेल के लिए या नहीं है? नहीं, ये सेल का नहीं है, हमारे जैद भाई का है, जो जैद भाई मेरे फार्म पे रखे। ये भी जैद भाई का बकरा है। तो भाई आप ये देवनार में मंडी वंडी लगाते हैं? नहीं, मैं प्लानिंग तो करा था पिछले साल लगाने की, बाकी लगा नहीं पाया। बाकी इस साल प्लानिंग है, ये साल इंशाल्लाह अल्लाह ने साथ दिए तो ज़रूर लगाएंगे, ये साल मंडी देवनार में।
हाँ तो भाई ये मतलब आतिफ भाई जो आपके साथ है, हाँ। ये भी आपके साथ मतलब कब से है? आतिफ भाई बोला ना, मैं 3-4 साल हो गया आतिफ भाई मतलब पार्टनर बन के। वैसे तो इनको भी शौक मेरे जैसा बहुत पहले से ही है। तो भाई ये भाई बहुत छोटे हैं, मतलब ये आपका मतलब छोटे भाई की तरह काम करते हैं? हाँ, ये तो इनको भी मतलब ये अपना बकरा रखते तो उनका देखभाल करते, साथ में दूसरे बकरे की भी देखभाल करते, फार्म की साफ सफाई वो पैसे करते। की कोई गरज नहीं है। मैं तो सिर्फ ऐसी भाई के साथ जो रहता था 3-4 महीने से, मेरे को भी शौक आ गया इसलिए मैं बकरे पालना है। जो बोला साथ में पाल लेते तो क्या हो गया, उनका भी फार्म है, उनके साथ बकरे रहेंगे ज़रा। अरे आप जगह देख लो, इस जगह पे हम बकरे छोड़ते हैं, बस बकरे को खाने पीने की टेंशन नहीं है। बकरे मस्त आते खाते पानी पीते चले जाते हैं, साथ में हम लोग लेके चले जाते हैं। हम लोग का बहुत बड़ा फार्म पिलाई है। पिलाई में तो आप टेंशन मत लेना, जो A to Z पूरी देखभाल करते हैं भाई अपने फार्म में। तो शंभू भाई मेरे आपसे 4-5 क्वेश्चन थे, मतलब ऐसे मेरे पर्सनल क्वेश्चन थे। अगर मेरे को फार्म खोलना है तो उसके लिए कुछ टिप्स आप दे सकते हैं? हाँ, जैसा कि अभी बेसिक नॉलेज है, फार्म तो सीधा खुलता नहीं है। पहले 1 बकरा 2 बकरा 3 बकरा ऐसा पालने के बाद फिर थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करने का, जगह बनाने का, फिर उसके बाद में जगह बनाने के बाद थोड़ा करके मतलब वो करने का। और कभी भी अगर फार्म खोले ना तो वन साइड नहीं खोलने का, एक पार्टनर को रखने और 3-4 लोग को रखने का जो देखभाल करे उसकी। अगर बकरा पालना है तो उसको है ना बेसिक नॉलेज रहना चाहिए बकरे के बारे में। जैसा कि अगर बकरे को बुखार चढ़ जाए तो बंदे को मालूम पड़ना चाहिए कि वो बकरे को आज बुखार है, आज मेरा बकरा क्यों नहीं खाया। और बकरे को अगर देख एकदम ऐसा एक रूल है उसमें, अगर बकरा 1 मंथ का होता है, 1 मंथ का अगर बकरा रहे तो उसको जैसा इंसान ह्यूमन बीइंग के बच्चे जैसा हम जैसे लोग को अगर जैसा ट्रीट करते 1 साल में जैसा ह्यूमन बीइंग के बच्चों को ट्रीट करते हो, वैसे ही 1 महीने वाले बच्चों को भी ट्रीट करना चाहिए। जैसा वो बकरा 2 महीने का हुआ तो इंसान की उम्र में 2 साल का, 3 महीने का तो 3 साल का, वैसे अगर वो 1 साल का हो गया तो मतलब अपने इंसान की उम्र में 12 साल का। जो जैसा अपन बच्चों को खिलाते ह्यूमन बीइंग्स के, तो वैसे ही बकरों को भी वैसे ही खिलाए, वैसे ही वो करे। तो भाई अपना एक क्वेश्चन और था, ये अपना बकरा वैक्सीन है नहीं है? वैक्सीन है या नहीं है? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हर जानवर वैक्सीनेट है। तो भाई मतलब आपने जब से फार्म खोला आपको इतना टाइम होगा, आपको प्रॉफिट कितना था आपको? प्रॉफिट तो मैक्सिमम जैसा तुम दिमाग लगाएंगे, अगर ट्रेडिंग कर रहे एकदम अच्छी मार्केट में नाम है, ट्रेडिंग कर रहे एकदम अच्छे से आपका ट्रेडिंग हो रहा है तो बेशक आपका ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो भाई थैंक यू। माशाल्लाह शंभू भाई आपके फार्म हाउस पे हमें आके बहुत मज़ा आ गया कि आपकी टीम कितनी अच्छी और कितनी मेहनत करता है आप लोग एक बकरों के सामने। तो भाई अगर आप पे अगर किसी को विज़िट करना है हाँ। तो उसके लिए आप कुछ बता सकते हैं एड्रेस? हाँ, ये हमारा फार्म तो बैंड्रा में लोकेटेड है, अहमद जकरिया नगर, बिस्मिल्लाह बिल्डिंग के एग्जैक्ट नीचे। अच्छा भाई, अगर किसी को वो करना है तो आप आके मेरे को फ़ोन करें या कांटेक्ट करें मेरे को या मेरे भाई आतिफ को, तो हम आपको आके ले लेंगे। चलो भाई शुक्रिया।